وبه نستعين وصلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المنتجبين ولعن الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي لا أودي علي مظهر العجائب تجده أولا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعلي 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 صلوات بلا دعا ہے پروردگار عالم بانیاں نے مجلس کی تمام حاجات پوری فرمائے اس عزت والے دربار سے کوئی خالی دامن نہ جائے آتمی سکت مسافر شام کے تمام آتمیوں کی میری شہزادی خود حفاظت فرمائے سپاہ عباس کے جوان سلامت رہے کل راولپنڈی میں امام حسین بادشاہ کے کچھ آتمیوں نے جان کا نذرانہ دے کے لہو سے وضو کر کے حسین کی زیارت کا سفر کیا ہے اللہ انہیں امام حسین بادشاہ کے قدموں میں جگہ عطا فرمائے مالک ان کے بچوں کی حفاظت فون اس طرف کھلا ہے کسی کا جو بار بار بج رہا ہے بند کر دیں مہربانی کریں نہیں فون ہی بند کر دیں نا ساؤنڈ کال ہے جتنے بھی یہ فون بند کر دیں مہربانی کریں میرا اللہ ان شہیدوں کے بچوں کی کفالت فرمائے مالک ان کے ورثاء کو صبر اور عزت عطا فرمائے پورے ملک میں امام حسین بادشاہ کی عزاداری اس وقت عروج پہ ہے آج 7 محرم ہے اور ماتمی جلوس پورے پاکستان میں اس وقت رواں دواں ہیں فرشی راستوں سے جنت جانے کا سفر شروع ہو گیا اللہ حسین بادشاہ کے ماتمیوں کو دہشت گردی کے عذاب سے محفوظ فرمائے برادر محترم ناظم ممبر سید نسیم عباس کے بھائی حسن نزا کے لیے جو دعا بھی ہے میں ملتمس ہوں آپ سے کہ مالک وہ دعا قبول فرمائے بھائی امتیاز آج تکلیف سے ہیں بیمار ہیں مولا شفائے کلی عطا فرمائے ضرور آمین کو ہو گیا وہ ماتمی عزادار کی بچی کے لیے جس کے لیے میں روز آپ سے گزارش کرتا ہوں دن بہ دن بہتر ہو رہی ہے اللہ اس بچی کو شفائے کلی عطا فرمائے اللہ میرے اس بھائی کے بھائی کو شفائے کلی عطا فرمائے ایک بچہ جو فالج کا مریض ہے ان مجلسوں میں آتا ہے روزانہ اللہ اسے شفائے کلی عطا فرمائے میرے اللہ اس ذکر کا واسطہ یہ جو ہاتھ بلند ہیں بادشاہ حسین کے ہاتھوں کا واسطہ ان میں سے کوئی خالی واپس نہ جائے میرے مالک کے ذکر کی عزت کا واسطہ ہم وارث کے ہوتے ہوئے بے وارث ہو گئے ہیں ہمارے وارث حقیقی شہنشاہ کائنات حجت دوراں کا جلد ظہور فرما معظم بیٹا جو انہی مجلسوں کے لیے دبئی سے آیا ہے اللہ اور عزت عطا فرمائے درود سارے پڑھو گے مل کے بلند آواز یزیدیہ سے مخاطب ہوں ہم تو علی کے عشق میں انسان بن گئے ہم تو علی کے عشق میں انسان بن گئے جیسے کہ قمر مسلم سلیمان بن گئے یہ بغض علی جن کو وراثت میں ملا ہے انسان کے بنے ابو سفیان بن گئے اور آج بھی حسینیت کی دشمن ہے یزیدیت آج بھی حسینیت کی دشمن ہے یزیدیت چہرہ چھپا لیا ہے طالبان بن گئے تے پھر اتھوں شروع کر دیں کچھ لوگ سمجھتے ہیں ستم کر کے جیئیں گے چلو پھر سیدوں نے چھیڑے تو پھر ہاں اتھوں شروع کر دیں یہ دعا ہے جیو فیکٹری کے مالک غالباً اس طرح ہی لکھا ہوا ہے ملک اشفاق حسین کے لیے دعا ہے مالک انہیں صحت کاملہ عطا فرمائے سجاد جعفری صاحب کے لیے دعا ہے صدر مزدور یونین گجرات مدینے والے
अल्लाह उनकी दुआएं कबूल फरमाए। कुछ लोग समझते हैं सितम करके जिएंगे, कुछ सोच रहे हैं कि ये अब डर के जिएंगे। माहौल तो सा बना रहे मंत्र, अल्लाह तेरी झोरी उसावे जी पुत्र। मैं क्या कुछ जी फसल जी वो कुछ सोच रहे हैं कि ये अब, कुछ लोग समझते हैं सितम करके जिएंगे, कुछ सोच रहे हैं कि ये अब डर के जिएंगे। हम अकबर और अब्बास के हुबदार हैं शौकत, अपना ये अकीदा है कि हम मर के जिए। बोलना बोलना बोलना, बहाना है मुलाकात अली का शौकत, वरना इस मौत ने दीवानों से क्या लेना है। जो बुग़्ज़ आले मोहम्मद पे मर गया शौकत, जो बुग़्ज़ आले मोहम्मद पे मर गया शौकत, कोई भी दौर हो बस वो यजीद होता। जी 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 बेटा जी जी, जो जो घबरा रहे हो, जो डर रहे हो वो रहने दो, अपने से की गोली में अपने सीने पे लूंगा। जिन्हें को डर शर हो रहा है वो बिल्कुल ना बोलो। जो बुग़्ज़ आले मोहम्मद पे मर गया शौकत, कोई भी दौर हो बस वो यजीद होता है। लबों पे नादे अली और हाथ सीने पे, जो इस तरह से गया वो शहीद। आले मोहम्मद पे मर गया शौकत, कोई भी दौर हो बस वो यजीद होता है। लबों पे नादे अली और हाथ सीने पे, जो इस तरह से गया वो शहीद हो। खबरदार, अगर हम किसी को कुछ नहीं कहते तो इसका कतन ये मतलब न समझा जाए कि हम किसी को कुछ कह भी नहीं सकते। हमारी मजबूरी है, हमें इस वतन से इतना ही प्यार है जितना माली को गुलशन से होता है। ये वतन बनाया हमने है, इस वतन की तामीर हमने की है, इस वतन की पहली तनख्वाहें हमने। ये मीडिया के लोग बैठे हुए हैं, ये मीडिया के लोग बैठे हुए हैं, इधर से पूछो, मीडिया से तारीख निकलवा लो इस मुल्क की। हाँ, ये वतन बनाया हमने है, इस वतन की पहली तनख्वाहें नवाब साहब ने दी है, इस वतन की पहली तनख्वाहें शिया घरों से निकली है, इस वतन का स्ट्रक्चर हमने तामीर किया, इस वतन का नाम हमने रखा है। हाँ, तुमने कभी इस बात पे गौर किया कि ये वतन 13 अगस्त को भी बन सकता था, 15 को भी, 14 को ही क्यों? मैंने वे खी भाई, ये वतन 13 अगस्त को भी बन सकता है, 15 अगस्त को भी बन सकता है, 14 को ही क्यों? हमारी मजबूरी है, हमें इस वतन से इतना प्यार है जितना बाप को औलाद से होता है। मेरे मोहतरम मजहब से गए मातमी सरकार दे, हाँ हमने ये वतन बनाया। क्या नाम है इस वतन के फाउंडर्स की, क्या नाम है? मोहम्मद अली फातिमा, ये हमारे नाम है या तुम्हारे नाम है? बोलो बोलो, अगर कोई घबराहट हो रही है तो नहीं पड़ता। किस बात पे बम ब्लास्ट हो रहा है? क्या जुर्म है हमारा? हमने कभी किसी को बुलाया कि आओ घर छोड़ के हमारे साथ मातम करो, हमारी मजलिस पे आओ, सुनो
कभी किसी को कोई परेशानी दी हो हमने, हमें बुरा बुरा इस मुल्क में जीने का हक हासिल है। हम इस वतन के शहरी हैं, हम इस वतन के मालिक हैं, हम इस वतन के फाउंडर हैं, हम इस वतन में पूरा पूरा टैक्स देते हैं, हम इस वतन में पूरी की पूरी आजादी के साथ अपनी मजहबी जिंदगी गुजारने का हक रखते हैं। हम बिल्कुल किसी को छेड़ते नहीं, लेकिन अपना हक छोड़ते नहीं। शदीद गलत फहमी हो गई तुम्हें कि हम किसी को कुछ नहीं कह सकते। ना, कुछ कहना और होता है, कुछ कह सकना और होता है। जो बंदे चुप हो गए, मुझे दुख हुआ उनपे। अगर अपने लिए भी तुम नहीं बोल सकते, अगर अपनी कास्ट के लिए तुम नहीं बोल सकते, अगर हुसैनियत के लिए तुम नहीं बोल सकते, फिर क्या फायदा तुम्हें इस जुबान का। मैं कह रहा हूं, मिंबर पे कह रहा हूं, हमारी मजबूरी है। हम अगर किसी को कुछ नहीं कहते तो इसकी ये बात बस बिल्कुल ना समझी जाए कि कह नहीं सकते। मजबूरी है कि हमारी तरबियत करबला में हुई। कोई पढ़ा लिखा बच्चा मेरे साथ बोले यार, भाईजान हमारी मजबूरी यह है कि हमारी तरबियत। बेटा जल्दी से आया करो ना मेरा चैनल, अगर मैं नहीं सुन ली है तो फिर पहले आया करो। ये टहलते टहलते मजलिसों में नहीं आते बेटा, मजलिसों में जल्दी से आते हैं। मजलिस की तरफ सफर यूं करते हैं जैसे प्यासा पानी के लिए दौड़ता है। सारे बोलो, सारे बोलो, बेशक करबला जिंदाबाद। सारे बोलो मुर्दाबाद। मेहरबानी भैया, बोलो बेटा हैदरी। शुक्रिया आफ्ताब भाई, मेरी हेल्प करने का शुक्रिया। मुझे बड़ा अच्छा लगा है आपका इस तरह ये नारा लगाना। अगर हम अपनी काज के लिए हसनैन नहीं बोलेंगे तो फिर जमाना हमें मिटाने पे तुला हुआ है। और हम, मैं मिंबर पे जमाने से कह रहा हूं, तुम्हें ये गलत फहमी हो गई है कि तुम हमें मिटा दोगे। हाँ, तुम्हें यह है गलत फहमी के मिट जाएंगे हम तुमसे। हमारे यहाँ तो लाखों से 72 जीत जाते। बोलो जवान, बोलो जवान, बोलो जवान, बोलो हैदरी। ये फैसल ये नहीं, बोलो मेरे साथ। हाँ, हमारे यहाँ तो लाखों से, शाबाश, अल्लाह करे तेरा यह हाथ सलामत रहे, ये जुबान सलामत रहे। मजबूरी हमारी ये है कि हमारी तरबियत करबला में, हमें पाला उन्होंने है जो कातलों को दूध पिलाते हैं। हमें पाला, जल्दी से मेहरबानी कीजिएगा भाईजान, बैठ जाइएगा कहीं। हमें पाला उन्होंने, आगे जगह है ना, तो आप ऐसे मुश्किल से क्यों बैठे। आगे आ जाए, मेहरबानी करें, आगे आ जाए ना। नहीं, इस तरह आप टांगों के बल बैठे हुए भाई, इस तरह तो नहीं बैठते ना आप, मजलिस में उस तरह बैठे जैसे बैठना है। हाँ, जगह जो है तो मेहरबानी करें, अगर कल से तो 4-5 मिनट पहले आ जाए। 7 तो आज मुहर्रम की होगी, 2 ही तो दिन रह गए हजारी के। हाँ, अशरा शुरू भी हुआ, खत्म भी हो गया। मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, तकलीफ की माफी ना। हमारी तरबियत करबला में हुई है, हमें पाला उन्होंने है जो कातलों को दूध पिलाते हैं। हाँ, हमारी परवरिश होने की है जो सोए हुए कातिल को ठोकर से जगाते हैं। हाय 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 हाय, मेहरबानी मोहतरम, आपकी क्या बात है। हमारी परवरिश उस बादशाह ने की है जिनके यहाँ सोए हुए कातिलों को ठोकर से उठाने का रिवाज है। वरना तो मैं गलत फहमी है, करबला में अगर हम थे तो खैबर में भी हम थे। इतना अच्छा लगा बच्चे मेरा तेरा ये बोलना ना, अल्लाह तुझे जिंदगी दे। हाँ, जब मेरी कौम इस रंग में बोलती है मेरा कलेजा इतना हो जाता है। अगर करबला में हम थे तो याद रखना खैबर में भी हम थे। हमें मजबूर ना करो लड़ने पे, हम गरीब के अज़ादार हैं, हम मजलूम के मातमी हैं, हम हुसैन के नाम लेवा हैं। हमारी तरबियत करबला में हुई है, ये बात मत भूलो कि
अगर हम लड़ने पे आ गए तो फिर मैं मिंबर पे कह रहा हूँ, ये सीडी बन रही है, पूरी दुनिया सुन रही है, मदीने वालों ने इंतजाम किया हुआ है, सारा जहान ये मेरे सुन रहा है, और मैं मिंबर पे ऐलान कर रहा हूँ, मिल्लत के ज़हन बरसरे पैकार मत बना, फिक्रे बशर के फूल को तलवार मत बना, मत छेड़ मुर्तदा के मलंगों से खामखा, सलमान रहने दे हमें मुख्तार मत बना। और फिर जरा नहीं बोलिया ना आखिरी बंदे तक ना आप जरा नहीं बोलिया वो आया ही नहीं, हाथ उच्चे शाबाश हलाली खून, शाबाश हलाली खून। ये तो सामने जवान बैठे हो जी आसिफ शाह, सोना नारा जी, सोना नारा एक बारी मिलके मिल्लत के ज़हन बरसरे पैकार मत बना, फिक्रे जी बाजान फिक्रे बशर के फूल को तलवार मत बना, मत छेड़ मुर्तदा के मन। तू जिस मुल्क में रहता है, क्या नाम है उस मुल्क के वानी का? मोहम्मद अली जिना। चल गुजरात से पिशावर, पिशावर से कराची, सिंध, बलोचिस्तान, जहाँ जहाँ तेरा जी चाहे चल मुझे ले चल, मुझे अल्लाह की इस कायनात में जिनाह नाम का कोई बंदा दिखा दे। और या मैं जा रहा हूँ या तू ही डर जाओ, खैबर ही सुन के बोलना यार, जिनाह नाम का बंदा दिखा दे, मातमी बैठ रहे सरकार दे। अल्लाह तेरा हाथ सलामत रखे, अल्लाह तेन इस तरह दे। काजमी, नकवी, चौधरी, शेख, मलिक, जट, ये कौमें हैं, हाशमी, कुरैशी, जिना कोई कौम है? कोई बंदा इस पूरे पिंडाल में ऐसा हो जिसके किसी रिश्तेदार की कास्ट हो जिना? चौधरी मोहम्मद अली मिसाल दे रहा, फुला मलिक फुला, मुझे यहाँ की जातें नहीं आती, मैं मिसाल दे रहा हूँ बस, ठीक है। जिना नाम का कोई बंदा दिखा दे जिसकी जात, जिसकी कास्ट जिना हो। जिना अरबी में पर को कहते है, कोई बंदा जिसकी जात पर हो? मोहम्मद अली जिना, क्या मतलब मोहम्मद अली पर? बोलो। जुलजना को जुलजना इसलिए कहते हैं कि वो दूर से परों वाला लगता है। हाय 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 हाय, जू का मतलब है वाला, जिना का मतलब है पर, जुल जिना माना है परों वाला। पूछ तो सही पाकिस्तान के मौरखीन से, ये मोहम्मद अली जिना क्यों है? कायद आजम मोहम्मद अली जिना की दादी के यहाँ बेटा हुआ, मर गया, फिर हुआ, मर गया, फिर हुआ, मर गया। लखनऊ की रहने वाली किसी कनीज ने उससे कहा कि 9-10 मुहर्रम की दरमियानी रात मेरे साथ लखनऊ की बारगाह में चलो, हुसैन बादशाह के घोड़े की शबी बरामद होती। हुसैन बादशाह के घोड़े की छवि बरामद होती है, उससे जाके औलाद मांगो, कायद आजम की दादी को, कायद आजम की दादी को लखनऊ के रहने वाली एक शिया कनीज उस इमाम बारगाह तक ले आई, उसने कहा ये सामने हुसैन की सवारी की छवि है, इसके कदमों पे चादर रख के औलाद मांग, बच्चा जिंदगी वाली वाला ना हो, मुझे नौकरी से भी निकाल देना, कत्ल भी कर देना। कायद आजम की दादी लखनऊ की मरकजी बारगाह में गई, शबीयतुलजना बरामद हुई, चादर उतार के उसके पाँव पर रखी, औलाद मांगी, अल्लाह ने बेटा दिया, नाम रखा पूजा जुलजना। पूजा जुलजना पढ़ना मुश्किल हो गया, उसका नाम पड़ गया पूजा जिना, उससे अल्लाह ने बेटा दिया, उसका नाम रखा मोहम्मद अली जुलजना। जुलजना पढ़ना मुश्किल हो गया, नाम पड़ गया मोहम्मद अली जिना। जिना बच्चा था, बच्चे से लड़का हुआ, लड़के से जवान हुआ, जवान होकर सियासत में आया, उसने मेहनत की, मेहनत करके एक मुल्क बनाया, उस मुल्क का नाम पाकिस्तान रखा। और चाहल तू कहता पाकिस्तान में हुसैन का घोड़ा ना हो, तेरा पूरा वतन हुसैन के घोड़े के कदमों में सजता है। थक गए हो तो मैं भी छोड़ देना। ओ सामने बैठे बुजुर्गों सलाम है।
قیامت کو تیرے اٹھنے کا پھر اعلان ہو جائے عمل اتنا تو کر بھائی کے بخشش کے لیے تنویر شفاعت کرنے والوں کو تیری پہچان شفاعت کرنے والوں کو تیری پہچان ہو جائے جو آنکھ بھی روئے گی حسین ابن علی کو محشر میں شفاعت کا بھی حق ہوگا اسی آپ کی کیا بات ہے بات ہے سننے کی کیا بات ہے جی سید آپ کے اس بولنے کی کیا بات ہے بس ایسے ہی آپ بولتے گئے میں بھی گھڑی دیکھے بغیر بولتے گیا ہوں آج کی مجلس کا عنوان ہے کربلا کے قرآن کی سورہ کوثر آج کی مجلس اس شہزادے سے منسوب ہے جو اصغر سے بھی پہلے علی ہے ہائے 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 تھکاؤ نہ میں انج نہ کرو میرے نال ہاں جڑے بندے ادب سنتے ہو بندے مہربانی کرو میں کیا آج کی مجلس اس شہزادے سے منسوب ہے جو اصغر سے بھی پہلے علی ہے اگر اجازت دیو تو میں کچھ دس ایک منٹ بادشاہ علی اصغر کا فضائل پڑھ لوں نہیں ناظم صاحب جی سارے مدد کر دیو میری قسم تو میں لڑنے کی عمر بھی نہیں تیار بھی نہیں نہ میں بالکل سر نہیں جہلان دینا نجاب جی بالکل ناراض ہو جانے کوئی رات والے میں نے فون کر کے آج کہہ دن بالکل نہ آئی میری زندگی کا سب تو اوکھا موضوع ہے تو بعض انفیشا قاضی کی قسم ہے میں اس بندے نال ٹر پینے جس بندے کو زبان ہوئی تو سر لایا جس انج میں داد دی تو کوئی پتہ نہیں بھی اس تو کہ نہ پڑھ کے پڑھ یہ تو بندہ سر کر دینا اپنی طرف تو داد ہی ہوں نا تو جاکر نہیں پتہ لگتا بھی کی کہتا میں پور کر دے تھی لڑنے کی عمر بھی نہیں تیار بھی نہیں تن پہ کوئی زیرہ نہیں ہتھیار بھی نہیں لڑنے کی عمر بھی نہیں تیار اللہ شفا دے بھی لڑنے کی اللہ کرے میری اکھاں تیرے دونوں ہاتھ تھے دیکھن لڑنے کی عمر بھی نہیں تیار بھی نہیں تن پہ کوئی زیرہ نہیں ہتھیار بھی نہیں چھوٹے علی کی آج لڑائی تو دیکھیے کرتے ہیں قتل ہاتھ میں تلوار بھی جی بزرگو جی جی بزرگو سارے سارے آخری حلالی اچھا عمر تو پہلے ہی دراز ہے مولا زندگی دراز کرے مزہ غلط کیا نا تو تے میں دبئی نہ سنیا توحید بھی حیران ہے اس نصرت دین پہ توحید بھی حیران ہے دکھ ہو رہا بیٹا مجھے آپ کا آدھا گھنٹہ لیٹ آنے پہ چلے بیٹھے مہربانی کریں توحید بھی حیران ہے اس نصرت دین پہ معصوم علی دشت میں کیا کرنے چلا ہے پاؤں پہ کھڑا ہو نہیں سکتا مگر اصغر اسلام کو پاؤں پہ کھڑا حلالی جوان دے نال رل کے ہائے دری آپ جیو پاؤں پہ کھڑا ہو نہیں سکتا مگر اصغر یہ جو لمحہ تیرے اوپر بیت رہا ہے نا بچے تو اس لمحے میں نہ صرف اپنے بھائی کے لیے میرے لیے بھی دعا کرنی ہے پاؤں پہ کھڑا ہو نہیں سکتا مگر اصغر اسلام کو پاؤں پہ چلا ممبر پہ کہہ رہا ہوں مذہب چھوڑ دوں گا مذہب چھوڑ دوں گا دنیا کی کسی کتاب سے پرانی پھٹی سے پھٹی کتاب سے بابا میں کو گڈی چ بیٹھا میں کو کمرے چ بیٹھا میں پیڑ چ کھلوتا نا پیڑ چ کھلو کے ہزاراں دے مجمع چ کھڑا کھنا کہ میں مذہب چھڑ دے گا دنیا کا کوئی بندہ کسی کتاب سے مجھے دکھا دے تیر لگنے کے بعد حسین کا بیٹا رویا ہو
सलाम ही बुजुर्गा पुत्र जीवी कोई बंदा दिखा दे तीर के बाद। मेहरबानी भाईजान, मेहरबानी भाईजान, तस्दीक का शुक्रिया, तायीद का शुक्रिया। कोई बंदा भाईजान दिखा दे तीर लगने के बाद शहजादा लिस्कर रोया हो। मैं मिंबर पे कह रहा हूँ मैं मजहब ही छोड़ दूंगा, मुंह मांगा इनाम दूंगा। असगर मुस्कुराने लग गया। मैंने कहा असगर मौला आपको रोना चाहिए था, आप हंस रहे हैं, फितरत का तकाजा है कि तीर लगने के बाद रोया जाए। फरमाया फितरत के तकाजों पे वो पूरे उतरते हैं जो फितरत के बाद बने। तो जी मैं कोई तो हो यार, कोई तो यार ले आओ बंदा ये गल सुन के बाबा जी मैंने दाद दे। फितरत के तकाजों पे सैयद मेरे वास्ते दुआ जरूर करे आज। जिस रंग जमतिया शाह जी बैठे हो, जिस मंजूरी च बैठे हो ना, मेरे वास्ते दुआ नहीं भूलनी। हाँ, फितरत के तकाजों पे वो पूरे उतरते हैं जो फितरत के बाद बने हैं। हम फितरत से पहले के लोग हैं। तुहाडे क्या कहने, कुरान की कसम है तुहाडे क्या कहने, जरा खुशामद करता हो तो सुबह शाम लाना थे, तुहाडे मेयार दे क्या कहने। हम फितरत से पहले के लोग हैं। तनामो यानी वला या नामो कल्बी, आंख सोती है हमारे दिल कभी सोते नहीं। उस्तादी शेर चाहो, आंख सोती है हमारे दिल कभी सोते नहीं, अपने मनसब की फजीलत को कहीं खोते नहीं। तीर खाकर मुस्कुरा कर कह गए असगर मुझे, हम है औलादे अली मैदान में रोते। तीर खाकर मुस्कुरा कर कह गया असगर मुझे, हम है औलादे अली मैदान में रोते नहीं। क्या बिगाड़ा था किसी का असगर, बताइए दुनिया मुझे। छह माह के बच्चे ने जमाने का क्या नुकसान किया था। हाँ, दरियाओं की मालकिन का पोता था और एक कतरा पानी। ये जो पर्दे में बैठी रो रही हैं, अल्लाह करे असगर का सदका इनकी झोलियां आबाद रहे। अल्लाह करे अगर किसी की झोलियां आबाद नहीं तो गाजी उसे औलाद दे। असगर की माँ रबाब उसकी हकूमत आबाद फरमाए। जाओ इन बहनों के सरों पे कुरान रख के पूछो, ये छह महीने का बच्चा गिलास में भी था। रोमी ते पुत्र दुआ मंगी मेरे वास्ते। मौसम यार की माहौल है, की कुरान की कसम आशा माल है। मैंने पाई आफ्ताब ने फजैल अज पढ़ने नहीं दिता, पार्टी खुशामद नहीं करता। फिर मैं फजैल शुरू करता है, रोना शुरू कर दिता। बाबा जी मुर्शिद हो तुसी, इन्हें दिया तो पूछ के मैं दसो, छह महीने का बच्चा गिलास में पानी पीता। हाय, छह महीने का बच्चा प्याले में पानी पीता है। माँ पानी में दो उंगलियां डबो के, वाह मातमी तलवार दा, वाह मातमी, ओ गुजरात तेरे क्या कहने ना यार। मैं किस जन्नत च लै आया ना यार, अल्लाह तेरी इज्जत दे ना यार, मैं ते दुआ ही कर सकना। वाह बुजुर्गा, चिट्टी दाड़ी है बुजुर्ग दी ते की मातम है, चीखा निकल गई है मेरे बुजुर्ग दी। जी बेटा अल्लाह शिफा दे, अज शिफा मंगी असगर की माँ तू। हाँ हाँ हाँ, असगर की माँ तो अज शिफा मंगी। पानी में दो उंगलियां डिबो के, किसी बीबी से ये दादी से बेशक पूछना, अपनी माओ से पूछना। पानी में दो उंगलियां डिबो के माँ बच्चे के हलक में डालती है, बच्चे की प्यास बुझ जाती है। छह महीने का बच्चा था, तीन दिन का प्यासा था, दरियाओं की मालकिन का गोता था, साकी एक कौसर का वारिस था। और तुम्हें पता है यहाँ खेमे क्यों लगवाए थे हुसैन ने? हुसैन ने कहा था छोटे छोटे बच्चे अब्बास साथ हैं, चलो दरिया करीब है पानी मिलता रहेगा। आए हुसैन ने कहा था अब्बास चलो, ओए होए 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 बुजुर्गा मार सटिया मेरे, कुरान दी कसम मातमी ने तलवार दे सैयद ने मेनु मारता लिया ने दरिया तो आप ही रवा अखा। ए जिक्र उतरे ने कुरान है,
मुर्शिद सिर तो रखी खड़ा, आज सतवां दिन है मैं शेर सोचता पढ़ते हैं, फिर अपने आप नूं सोचता बंदे बर्दाश्त नहीं करन गए, आज तुसा मैनूं रंग दे दिता, चलो मैं पढ़ूं। जब हुसैन बच्चे को लेके आए ना तीर खाने के बाद, और बच्चे के होंठों पे तबस्सुम था, माँ कहने लगी दर्द का एहसास नहीं है, तेरी अपनी मर्जी है, तू रो न रो तेरी अपनी मर्जी। माँ कहने लगी दर्द का एहसास नहीं है, हंसते हो तो मतलब है कि आप पे आस ने। अगर कदे न रोवे ओ पुत्र, ओ मौसम जिंदगी आवनी, ओ परदेश छाड़ी इज्जत कर दे जी, जिन्नी बारी आंख तू मैं पड़ा, एक बारी हाथ मार सीने ते, एक बारी आंख है रबाब तेरे पुत्र को सदके। माँ के जी सैयद, जी सैयद, यही हक था गरीबों को रोने का, यही हक था प्यासों को रोने का। माँ कहने लगी दर्द का एहसास नहीं है, हंसते हो तो मतलब है कि आप हंसते हो तो मतलब है कि आप प्यास नहीं है। पता नहीं क्यों दिल कर गया मेरा, मैं शेर पढ़ू नहीं सा, कुरान गवाए, इंज रोयो तुसी, मेरा दिल कर गया। एक शेर ऐसा जिदी वजह तो मैं जिंदा बाबा जी, एक शेर ऐसा है मेरे को जिदी वजह तो मैं जिंदा। मेरा एक्सीडेंट होया अज तो 7 साल पहले, ते एडा वड्डा होया, मेरे वालदैन नू डॉक्टर आख छोड़िया, मैं दुआ करो बचत दी कोई कैफियत नहीं। जेड़े बंदे कराची नाल राबता रखते ने उन्होंने पता है मैं उस रात कराची पढ़ना सी जिस रात मेरा एक्सीडेंट होया, ते एडा वड्डा होया 7 साल पहले की गल है बाबा इम्तियाज शाह जी, डॉक्टर मेरी फैमिली नू आख छड़िया मैं बचन की कोई उम्मीद नहीं। सैयद रजा पंचतन नाम का एक सैयद आदा है कराची में, जैदीज के नाम से उसकी बहुत बड़ी दुकान है कराची में, उसने मुझे 26 मुहर्रम को फ़ोन करके बताया कि शौकत भाई मैं आपसे इश्क करता हूँ, 19 मुहर्रम को आपका एक्सीडेंट हुआ है, मैं 24 मुहर्रम को अज़ा खान ज़हरा कराची गया हूँ, वहाँ जंजीरों वाले गरीब का ताबूत बरामद हुआ है। यार कितने गरीब हैं ये आले मोहम्मद, आज भी इनके जनाजे जंजीरों में लिपटे हुए, ओए होए होए इम्तियाज शाह, कम से कम जड़े सैयद हो तुसा ते औलाद हो, तुसा ते हाथ मारो सीने ते, गैर सैयदां दी अपनी मर्जी है, तुसा ते औलाद हो यार। वाह आफताब वाह, धीआं दा पर्दा हो भी यार, किस रंगे च प्यार होना, ये कहता है सुरख आंखों वाले बीमार का ताबूत, सुरख आंखों वाले बीमार का ताबूत अला खाने जहरा में बरामद हुआ है। ये कहता मैं ताबूत से लिपट के, ये सैयद आज़ा कहता मैंने टकरे मारी है, टकरे मार मार के मैंने कहा शौकत को जिंदगी दे, शौकत को जिंदगी दे। ये कहता मैं अज़ा खान ज़हरा सारी रात मातम करता रहूँ, ताबूत से लिपट के रोता रहूँ, तुम्हारी जिंदगी मांगता रहूँ। कहता शौकत भाई सुबह अजान हुई है, मैंने अज़ा खान ज़हरा के सेन में नमाज पढ़ी है, नमाज पढ़ के रोते रोते मुसल्ले पे मेरी आँख लग गई है, मैंने देखा एक बहुत बड़ा पिंडाल है जिसमें कोई नूरानी शख्सियत तशरीफ़ फरमा है, उनके करीब करीब बहुत नूरानी लोग बैठे हुए हैं, अचानक उन्होंने किसी को बुलाया है, वो कोई फरिश्ता था, वो आया, उन्होंने उससे कहा शौकत को ले आए, ले आए शौकत को, उसने कहा नहीं, उनका शौकत की जिंदगी के दिन खत्म हो गए थे, उसे आज हमारे पास आना था, क्यों नहीं लाए, तो उसने सर झुका के कहा जी असगर की अम्मा ने उसकी जिंदगी में इजाफा किया। असगर की अम्मा ने शौकत की जिंदगी में इजाफा कर दिया। उन्होंने पूछा क्यों, उसने कहा जी एक शेर कहा है शौकत ने, वो असगर की अम्मा को इतना पसंद आया, असगर की अम्मा रोई भी बहुत है, असगर की माँ ने उसकी जिंदगी में इजाफा कर दिया। ये झोली फैलाई हुई है मैंने, इस बात में मैंने कोई झूठ बोला हो तो नायाब, मैं कब्र तक तेरा मुजरिम हूँ। जिस शेर पे आज मैं जिंदा हूँ, 7 साल पहले मेरी मौत का दिन तय हो गया था शादी, जिस शेर की वजह से मैं जी रहा हूँ वो शेर मैं आपको सुना रहा हूँ, जो मांगना हो असगर की माँ से मांग लो। शेर मैंने कहा था जितना दिया है खून मोहम्मद के दीन को, हसनैन शाह को मैं ना कि मैं उन शिया खाऊं,
जिदा हाथ हुण तक सीने ते नहीं आया, जितना दिया है खून मोहम्मद के दीन को, असगर ने माँ का दूध भी उतना नहीं। यारे गुजरात है करबला है, ये यारे गुजरात है करबला है, ये मदीना है करबला है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। जी सदके ओ तेरा मातम कबूल होवे, ओ शाला तेरे वीर नु शिफा होवे, जितना दिया है खून मोहम्मद के दीन को, असगर ने माँ का दूध भी उतना नहीं पिया। रोना तेरी अपनी मर्जी का है, हर शहीद को रोया कर, लेकिन असगर को जरूर ज्यादा रोया कर। शाह जी ये पिंडाला आपने क्यों मनाया सर्दियां? इसी वास्ते ना जुल्फी शाह, भी मौला दे माजमे ने आने ते ठंड बड़ी है, उधर क्यों मनाया? अजादार बेटियों ने आने सर्दी बड़ी है। और रख मेरे सर पे कुरान, तेरी बेटियां तेरी माए यहाँ पिंडाल में छत के नीचे बैठी है, असगर की माँ बाहर कहीं बैठी, असगर की माँ ने हुसैन से वादा किया, जहरा का लाल तेरी लाश बगैर छत के देखी। ओ मैं सदके ओ मुंतजिर, ओ कर ना मातम फैसल, कर ना मातम, ऊंचा रोया कर धाड़े मार मार के। ओ देख बूढ़े आदमी धाड़े मार मार के रो रहे, तू जवान है, तू धाड़े मार के रोया कर, यही हक है, यही हक है हुसैन को रोने का। शाबाश हो मेरा पुत्र, जवानी नसीब होगी। जी जी किबला आप बर्दाश्त नहीं करते, गुजरात वाले नाराज हो जाते हैं, शौकत सख्त पड़ता है। वो देखो अभी से मुझे लोगों ने कहना शुरू कर दिया सख्त न पड़ी, ये माए आप बैठी हुई है, इनके पास आप चले जाए, आप इनके बाप हैं, इनसे पूछ रहे। इस वक्त भी कुछ माए ऐसी होंगी जिनके पास दूध होगा, कुछ माए ऐसी होगी जो बोतलों में पानी भर के ले आई होगी, ताकि किसी वक्त मेरे बच्चे को प्यास लग जाए, मेरा बच्चा पानी मांगे, मैं मजले सुन रही हूँ, ऐसा ना हो मेरा बच्चा प्यासा रह जाए। कोई माँ ऐसी होगी जो खिलौने साथ लेके आई होगी, ताकि मेरा बच्चा खिलौने से खेले। और रख मेरे सर पे कुरान, धूप में रबाब मर गई, ज़ैनब ने रबाब का कुर्ता एक गांठ लगी थी खोली, असगर के झूले की जली हुई लकड़ियां, रबाब के मातम जिसे नहीं आता वो बिल्कुल लगर। हाथ क्यों मानता, हाथ क्यों मानता, आज मुहर्रम की सात हो गई है, ओए दो रातों का मेहमान है जहरा का लाल, ओए अगले साल जो होगा वही रोएगा, ओए जी भर के रो रबाब के बच्चे को, अल्लाह जाने कब जिंदगी खत्म हो जाए। ओए दो रातों का मेहमान है असगर, ओए सकीना मुख्तलिफ खेमों में प्याला लेके कह रही है, और किसी के पास एक घूंट पानी हो, और मेरा असगर मर रहे। सांस ले लो, सांस ले लो, सांस ले लो, सांस कर लो, सांस कर लो, सांस कर लो। ऐ जवान नहीं, अल्लाह ने जिंदगी दे रहे, जवान नहीं, सिर सड़ के बह गया, सांस प्या कटदा है। कुरान की कसम है, जितना सांस ऐ साज कटे है, जुल्फी शाह मैं मर जा जब मैं गला ताखा, जितना सांस तू रोंदिया कटे है, इतना सांस भी हुसैन नु नहीं लभया। करबला के जंगल में जहरा के लाल को एक लाश रखता था, दूसरी उठाता था, एक रखता था मातम, मातम। हाय हुसैन, हाय हुसैन। एक लफ्ज और, खत्म हो गई माइनस, 16 मिनट मुसलसल हो गए मुझे मसाइब पढ़ते पढ़ते। सरकारे जोश का एक शेर समझाना है, नसीब से दोनों अंगूठियां मेरे पास है। जोश मली आबादी ने एक शेर कहा है, अगर मुझे मैदान महशर में इम्तियाज शाह जोश मिल जाए, मैं जिंदगी की शायरी जोश को दे दूं, जोश से कहूं ये एक शेर मुझे दे दे। ये है दुर्र नजफ सफ़ेद रंग का, ये है याकूत
सुर्ख रंग का। जोश फरमाते हुसैन ने असगर को उठाया झूले से और पूछा अली की बेटी ने, हुसैन कहाँ लेके जा रहे हो? हुसैन ने कहा ये दुर्रे नजफ है, अभी याकूत बनेगा। और मैं की आखा उन आजम साहब और शादी जाकर भी हो पाका ने और उन्होंने की आखा जी हाय नहीं निकली ना यार। हुसैन ने कहा ये दुर्रे नजफ है, अभी याकूत बनेगा, जिस झूले में झूला है वो ताबूत बन। सदके सदके जी जिस झूले में झूला है वो ताबूत बनेगा। झूला बरामद होगा किस तरफ से? सामने से। जो लोग लाएंगे वो मेरे इंतजार करेंगे, मैं 5-6 मिनट और पढ़ूंगा। जो लोग भी वहां हैं वो मेरी आवाज सुनने हैं, बेटा जल्दी नहीं करनी, झूला तैयार करके साथ ले आओ, मैं जब कहूंगा तब ले आना, झूला ना समझना, असगर का जनाजा समझना। खुदा की कसम है मेरी एक शाजी, शाजी एक बात कर लूं, ये आपकी बेटियां हैं, मेरी बहनें हैं जो सैयदादियां हैं, मैं उनकी करीज का बेटा हूँ, यहाँ तक मेरे कान तक एक बीबी के रोने की आवाज आ रही है। मैं माफी मांग के कह रहा हूँ मेरी बहन, नाराज न होना, मुकद्दरों वाली हो, अपनी मर्जी से रो रही हो। ये वो असगर है जिसकी बहन ने 1600 मील में 70 बार सज्जाद से पूछा है किसी ने मेरे असगर को कफन दिया हो? नहीं आता तुझे मातम तो तेरा अपना नसीब है यार। बदकिस्मत है वो बंदा जो शिया घर में पैदा हुआ है और इस जुमले पे वो हाथ नहीं मार सका। 70 मरतबा सकीना ने कहा सज्जाद किसी ने मेरा असगर दफन किया होगा और किसी ने मेरे भाई का जनाजा। जी सैयद हजर को मल्ला पढ़ता नाम है, मातमी बैठे हैं सरकार के सामने, जैदी साहब का नाम लेके उन्होंने छेड़ दिया है शौकत रजा को। अब मैं एक जुमला जैदी साहब का पढ़े बगैर रह नहीं सकता। असगर को तैयार किया रबाब ने, और मैंने आप दसो तुसी भी शिया हो मैं भी शिया घर का पुत्र हाँ, जिस खेमे में पानी नहीं था, अल्लाह जाने क्या तैयारी करवाई होगी। असगर का मुंह धोने के लिए अल्लाह जाने रबाब कितना रोई होगी। हाय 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 शाजी बहुत अमीर नहीं हो बंदा जरा शिया भी है तो हाय नहीं निकली। असगर का मुंह धोने के लिए यार आफ्ताब अल्लाह जाने अजर कितना रोई होगी रबाब कि इतना पानी आ जाए कि मैं असगर। ओ शाबाश, और तेरी दाढ़ी भर गई है हंजुआ नाल मेरा पुत्र, शाबाश तेरी इज्जतदार मां नु सलाम है जिन्हें तेन रोना सिखाया। असगर को तैयार किया असगर की माँ ने, असगर हुसैन के हाथ में रखा। 1000 शौकत रजा शौकत होना, अजहर संजैदी की जूती नहीं बनती। खुदा की कसम में अजहर संजैदी ने जुमला कह दिया, अल्लाह उनकी कब्र में उनके दर्जात बुलंद फरमाए। मैं समझता हूँ कि शिया कौम आज की पूरी रात बाबा जुल्फी शाह मातम करे, इस जुमले का दर्द ही पूरा नहीं होता। जैदी साहब ने कहा था एक मरतबा रबाब ने असगर को उठाया, हुसैन के हाथ में रखा, सकीना को उठाया, जैनब की झोली में रख दिया। असगर हुसैन को दे के, सकीना रबाब को दे के, सकीना जैनब को दे के, असगर हुसैन को दे के, रबाब फिजा के पास आई का आओ अब हम कनीजों वाले खेमे में चले। हमारे सैयदों से तो ही रिश्ते हैं, पता नहीं यार कौन है जो शिया भी है और उसकी हाय नहीं निकल सकी। रबाब ने कहा अम्मा आओ अब हम कनीजों वाले खेमे में चले। अम्मा मेरे दो ही बच्चे थे, असगर हुसैन को दे दिया, सकीना ज़ैनब के हवाले। असगर जाने करबला का मैदान जाने, सकीना जाने शाम का जिंदा मातम। हाय हुसैन हाय हुसैन हाय हुसैन हाय हुसैन हाय हुसैन। दिन रोने के हैं, 4-5 मिनट और बहुत पड़ गया, 21 मिनट के करीब मसाइब पड़ गया हूँ मैं, 4 या 5 मिनट और, नाराज ना होना। असगर तैयार करके हुसैन के हाथ में रखा रबाब ने, हुसैन ने कहा रबाब
तेरी मेहरबानी, तूने वो बच्चा मुझे दे दिया जो भी माँ को माँ भी नहीं कहता। अरे बाप ने कहा नहीं, जहरा का लाल तेरी मेहरबानी, बाकी माओ के चल के गए, बाकी माओ के चल के गए हैं, मेरा भी चलने के काबिल नहीं। और करीब का बेटा तेरा एहसान है, तू उठा के ले जा रहा है। यार की रंगे बुजुर्ग दा, यार की हालत है इस बुजुर्ग की। अल्लाह अकबर, मौला तुम मातम दादर अता फरमावन बुजुर्गो, मैं तो दुआ ही कर सकता। हुसैन ने बेटे को उठाया, उठा के सीने से लगाया, ओ मेरी माँ, अल्लाह तेरा ये क्रिया कबूल फरमाया। ओ मेरी बहन जो धाड़े मार मार के रो रही हो, अल्लाह करे यहाँ से खाली ना जाओ। यूं उठाया हुसैन ने असगर को, सबसे कहा अच्छा खुदा हाफिज। हुसैन जाने लगे, रबाब आगे बढ़ी। जारा का लाल, जहां कनीज पे इतने एहसान किए ना, एक मेहरबानी और कर, असगर को यूं ना उठा, यूं उठा। हुसैन ने कहा रबाब बाहर बड़ी गर्मी है, रबाब बाहर बड़ी धूप है, रबाब असगर गर्मी और धूप से मर जाएगा। रबाब ने कहा बाहर असगर मर जाएगा, अंदर मैं मर जाऊंगा। जारा कलाल मेहरबानी कर, जब तक तू मैदान नहीं चला जाता मैं दरवाजे से असगर देखती रहूंगी। जारा कलाल मेरे बेटे को यूं उठा, बेटे को उठाया हुसैन ने इस रंग में। हुसैन खेमे के दर पे आए, रबाब ने फिर आवाज दी, करीमा माँ का बेटा कनीस पे एक एहसान और कर, मुझे असगर से एक बात करने दे। हुसैन दरवाजे पे रुके, रबाब आगे बढ़ी, बेटे के कान पे मुंह रख के कोई बात की, बात करके कर जाओ बाप बेटा अल्लाह के हवाले। पहला कदम हुसैन का दर से बाहर आ गया, दूसरा कदम अंदर था। 4 साल की बेटी आगे बढ़ी, बीबी सकीना मुझे नहीं पता गुजरात वाले बर्दाश्त करे न करे, बच्ची ने बाप का दामन पकड़ के कहा बाप वादा करो जब असगर पानी पी लेगा फिर मुझे मिलाओगे ना। बाबा मैं बड़ी प्यासी हूँ, बाबा बाबा आपकी कसम है, बाबा आपकी कसम है, बाबा मैं बड़ी प्यासी हूँ, बाबा आपकी कसम है, अल्लाह करे मैं पढ़ लूं इम्तिहान, अल्लाह करे हसनैन गुजरात वाले सुन ले, मदीने वाले बर्दाश्त कर ले। बाबा आपकी कसम है, मुझे 4 मुहर्रम को अम्मा ने बताया था कि 7 के बाद पानी नहीं मिलेगा, बाबा 4 से लेके 7 तक मैं अपने हिस्से का पानी असगर को मिलाती रही, बाबा मैं 7 दिनों की प्यासी हूँ, बाबा 7वां दुल्फिशा मातम, ओ बाबा 7वां दिन है मैंने पानी कोई नहीं पिया, बाबा वादा करो जब असगर पी लेगा फिर मुझे पिलाओगे ना। नहीं नहीं आता मातम, सर नहीं जकड़ ले। हुसैन ने बेटी का सर चूम के कहा जो पानी असगर दिन में पिएगा तू शाम गरीबा पिएगी, मेरे कातिल तुझे तमाचे मारेंगे, अब मेरे कातिल तुझे ताजियाने। नहीं आता मातम, सर नहीं जकड़ ले। 2 मिनट और, 2 मिनट हो मेरे पुत्रों, जल्दी ना करे, मैंने पता है तुम थक गए हो, झूला लेके खड़ोते हो, नाराज ना हो जाए, 2 मिनट हो। कुरान की कसम है, ओए गरीबां दे जनाजे नाल टुरना बड़ा सवाब है, ओए तुसी गरीब दा जनाजा चुक के खड़ोते हो, ओए तुसी रबाब दे पुत्तर दा जनाजा चुक के खड़े हो, ओए तुहानू की दसां तुसी कल्ले नहीं खड़ोते, इस जनाजे के साथ कहीं रबाब खड़ी है, असगर की माँ तुम्हें दुआएं कर रही है, कह रही है तुम्हारी मेहरबानी, और किसी ने तो मेरे बच्चे का जनाजा बनाया, और किसी ने तो मेरे असगर का, हाथ पकड़ इसका, हाथ पकड़ इसका, गाजी का अफसर हो किसी, हौसला हौसला हौसला, दिन रोने के हैं, दिन रोने के, अद्धा मिनट और सही आता, अद्धा मिनट और सही आता, मुक गई मैलिस, खत्म हो गई मैलिस। बेटे को उठाया हुसैन ने, शाला तेरिया धियां दे पर्दे होने, तेरिया बहनों दे पर्दे होने, बेटे को उठाया गरीब ने। हुसैन मैदान आए, दोनों हाथों पे असगर को बुलंद किया, बुलंद करके फरमाते कूफियो शामियो मज़लम पुत्र कदे न रोवे, की हाल हो गया तेरी अखा का, शामियो कूफियो
तुम्हारी कोई दुश्मनी है तो मुझसे, ये दरियाओं की मालकिन का पौधा कई दिन का प्यास है, एक घूंट पानी दे दो। इब्ने साद ने कहा, हुसैन प्यास तुझे लगी है ना, बच्चे का लेता, बच्चा सवाल करे तो हम जरूर देंगे। असगर के कान पे मुंह रख के हुसैन फरमाते, असगर कर सवाल, ये देंगे नहीं। असगर, इन्होंने मेरी माँ को तमाचे मारे, हक नहीं दिया। असगर, इन्होंने मेरे बाप को गलियों में घसीटा, तख्त नहीं दिया। असगर, इन्होंने मेरे हसन के जनाजे पे तीरों की बारिश कर दी, कब्र नहीं दी। असगर, इन्होंने मेरे अकबर के सीने में बर्छी मारी, पानी नहीं दिया। असगर, ये देंगे नहीं। तू हुज्जत तमाम कर, 6 महीने के बच्चे के होंठ हिले, आखा आखने दें दो इजाजत, मदीने वाले हो दें दो इजाजत, तके रो रो के तोड़े बुरा हाल है। ये कायनात का पहला बच्चा है प्यास की वजह से, जिसके होंठ खुलते थे तो बंद नहीं होते थे, बंद होते थे तो खुलते नहीं थे। चूंकि इमाम का हुक्म था, इसलिए मुश्किल से असगर ने होंठ खोले। कमजोर सी आवाज आई, कूफियो शामियो मुझे एक घूंट पानी दे दो। असगर की आवाज आने की देर थी, 60,000 तीर जमीन पे गिरा। अपने साथ हरामजादा, हमें पहली बार पता लगा है जंग नहीं जुल्म हो रहा है, 3 दिन का प्यासा, हमें पता ही था। फौज की हालत बिगड़ते देखी इस कुत्ते ने, ये दौड़ा हुरमल के पास आया, उसे कहता, एक था कलाम अल हुसैन, हुसैन का कलाम कथा कर, बच्चे को पानी पिला, बच्चे को पानी पिला, और नस्लें मरे इस कुत्ते की। और इस हरामजादे ने अपने सामान से एक जाम निकाला, और मेरी मजबूरी है जुल्फीशा, मैं कनीज का पुत्र हूं, तुसी सही आजादे हो, मैं दसो मैं किवें पढ़ दिया। इस हरामजादे ने, भाईजान मेरे एक मिनट देखी, इस हरामजादे ने सामान से एक जाम निकाला, बच्चे को देखा, अपने आप से कहता है, बच्चे की प्यास ज्यादा है, जाम छोटा है। हाय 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 हाय, बहुत थोड़े बंदे ने मेरी गल समझ आई है। फिर इसने दूसरा जाम निकाला, फिर अपने आप से कहता है, बच्चे की प्यास ज्यादा है, जाम छोटा है, इम्तियाज शाह गाजी की कसम है। तीसरी बार इस हैवान के बच्चे ने वो जाम निकाला जिससे जंगल में ऊंटों को हाथियों को कुछ नहीं लगता, वो रबाब का, जिसने मातम नहीं किया जुमले पे, घोड़ों को पानी पिलाते थे, इस कुत्ते ने तीर कमान में रखा, एक शिस्त बनाई, तीर रख के छोड़ने का इरादा किया, इसका तीर जमीन पे गिरा, इसने दूसरी बार रखा, जमीन पे गिरा। इब्ने साद तोड़ के आया, कमीना 6 महीने का बच्चा है, ना बोल सकता है ना लड़ सकता है, तीर क्यों नहीं मारता, दुनिया का हरामी आदमी था, रोते रोते जमीन पे बैठ गया, कहता तू मेरी जगह पे आ, मैं तीर कमान में रख के बच्चे को मारने का इरादा करता हूँ, मुझे हुसैन के हाथ पे कभी रसूल नजर आता है, कभी बतूल नजर आती है, नहीं कर सकते मातम तो माफी मांग लो, कभी अली नजर आता है, ये हरामी कहता तू तीर चला, चाहे रसूल को लगे, चाहे बतूल, हाय हाय मातम मातम, अद्धा मिनट हाथ ना मार मुंत दे, हाथ ना मार मुंत दे, अद्धा मिनट में और पढ़ना, जिन्हें पुत्रा झूला ले आमने, बस मेरे पुत्र आखिरी जुमला, बस मेरे सोने पुत्र, ओ मातमी पुत्र आखिरी जुमला, ये हरामी कहता है तू तीर चला, चाहे रसूल को लगे, रास्ता बना लो, असगर के झूले के लिए रास्ता बना लो, असगर के झूले के लिए थोड़ा सा रास्ता, सामने से बंदे हट जाओ, नहीं नहीं तुम बैठे रहो, बस सामने वाले हट जाए, मैं जानबूझ के जा रहा हूँ, हो सकता है असगर के साथ उसकी माँ भी अंदर आ रही हो सकता है जनाजे के साथ उसकी दादी भी आ रही हो सकता है जनाजे के साथ सकीना भी आ रही हो सकता है जनाजे के साथ रबाब भी आ रही हो सकता है जनाजे के साथ बतूल एक हाथ से मातम करती आ रही हो। ओए आ गया असगर का जनाजा, ओए आ गया रबाब के बेटे का जनाजा, ओ पीपी सकीना आंसू ले जा, ओ पीपी रबाब आंसू ले जा, ओ तेरा असगर प्यासा है ना, हो सकता है झूले में सोया हुआ हो, और ये मातमी आंसू देते हैं, और रबाब अपने संभालो सैयद को, और रबाब मातम हुसैन मातम।